हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। मैं हूं सुमन और आप देख रहे हैं सुमन्स व्लॉग एंड लाइफ स्टाइल। कुछ दिनों पहले मैंने एक बर्फ चैलेंज किया था, तो उसमें मैंने स्प्राइट कोल्ड ड्रिंक यूज़ की थी और उसमें मुझे सिर्फ एक डकार आई थी। तो काफ़ी लोगों ने कहा कि आप इसका पार्ट 2 बनाइए। और एक सब्सक्राइबर है अनामिका तिवारी, मेरे ख्याल से उनका नाम है अनामिका, हाँ शायद अनामिका तिवारी ही हैं। तो उन्होंने कई बार रिक्वेस्ट की कि आप बर्फ़ चैलेंज पार्ट 2 करिए। तो आज मैं वही करने वाली हूँ। हालांकि ठंड बढ़ गई है और मुझे नहीं पीना चाहिए, लेकिन मैं फिर भी इस बार मैं थम्स अप लेकर आई हूँ और मैं जल्दी से ये चैलेंज कर देती हूँ, नहीं तो मेरी बेटी ये कोल्ड ड्रिंक पी जाएगी। वो मुझसे कह रही है जल्दी कर दो, नहीं तो मैं पी जाऊँगी और मैं बच्चों को नहीं देना चाहती हूँ। इसीलिए मैं फटाफट से इस कोल्ड ड्रिंक के साथ ये चैलेंज करने वाली हूँ। तो आज मैं देखती हूँ कि मुझे डकार आती है या नहीं आती है। तो आपके सामने ही मैं इसको खोल रही हूँ और जल्दी से पी लेती हूँ। आज ये काफ़ी स्ट्रांग लग रही है। ये हालांकि मुझे बहुत पसंद नहीं है थम्स अप, फिर भी मैं इसको लेकर आई हूँ। अभी तो मुझे कोई डकार नहीं आ रही है। मैं जल्दी जल्दी नहीं पी सकती। मेरी बेटी कह रही है जल्दी जल्दी पियो फिर आएगी। काफ़ी लोग ये वेट करते हैं कि जल्दी से डकार आए, जो सब्सक्राइबर है। पता नहीं क्यों जो है, जब मैं वीडियो बनाने बैठती हूँ तो मुझे डकार नहीं आती है। और ऐसे मुझे याद है कि जब मैं पीती हूँ तो आ जाती है, लेकिन अभी नहीं आ रही है। पता नहीं क्यों नहीं आ रही है। हालांकि ये बहुत स्ट्रांग है और मेरी बेटी मुझसे छीन रही है। एक तो हम छोटी सी लाए हैं, ऊपर से ये छीन रही है। आने वाला है पर आ नहीं रही है। मार दूंगी। चलिए एक सिप दे दो, मार दूंगी। शैतानी नहीं करो। ये क्या हो रहा है मेरे साथ? कुछ अच्छा नहीं हो रहा है। और आजकल आप लोग सब्सक्राइब नहीं कर रहे हो, व्यूज अच्छे नहीं आ रहे। मेरे घर में अगर किसी को पता चला कि मैं कोल्ड ड्रिंक पी रही हूँ ना, तो आफत आ जाएगी। कोल्ड ड्रिंक ना हो गई। एक डकार आई। मुझे अपने आप को ठोकना पड़ रहा है, तब आ रही है।
पता नहीं क्यों हो रहा है ऐसा। जब भी मैं वीडियो, एक दिन मैं खाना खाने बैठी, मुझे हिचकी आने लगी। मैंने कहा लो वीडियो बना लेती हूँ। जैसे ही कैमरा ऑन किया हिचकी गायब हो गई। मतलब हिचकी आना ही बंद हो गई मुझे। लोग डरते हैं। आज भी लग रहा एक ही आएगी। क्या हो रहा है मेरे साथ? पहले तो मुझे पीते ही आने लगती थी। कोल्ड ड्रिंक में दम नहीं है, सब नकली हो गया है। मेरी हालत बहुत ख़राब है। लास्ट घूंट मेरी बेटी ने छीन लिया। और वो भी ऐसे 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 कर करके तब आई है। कैमरा ऑन करते ही सब डर जाते हैं। तो फ्रेंड्स, आप लोगों को आज का ये वीडियो कैसा लगा? प्लीज़ डू लाइक, शेयर एंड कमेंट एंड सब्सक्राइब माय यूट्यूब चैनल सुमन्स व्लॉग एंड लाइफ स्टाइल। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।